हेलो एवरीवन, वेलकम टू योर टेक्निकल वर्ल्ड। क्या आपको CRT टीवी की वर्टिकल लाइन के बारे में कुछ पता है? ये है सेलोरा का CRT टीवी। इसका IC नंबर आप स्क्रीन पर देख सकते हो और इसके प्रॉब्लम के बारे में भी आपको पता चल चुका है। इसका वर्टिकल IC PCB से रिमूव किया हुआ है। अगर आपको भी इलेक्ट्रॉनिक्स के काम के ऊपर इंटरेस्ट है तो फिर मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन फॉर मोर रिलेटेड information।